अस्सलाम वालेकुम जी। आज हमारे ये ना 10 मरला का छत है जिसकी कंक्रीटिंग होनी है आज। तो इसमें स्टील वगैरह जो है ना वो सब फाइनल हो चुका है, बन चुका है। ठीक है, इसका 7 बाई 8 इंच पे हमने जो है ना इसका स्टील बंद है। तो इसका जो नीचे मेन बार्स है ना वो हम 470 की डाली हैं 12 mm की, और डिस्ट्रीब्यूशन बार्स जो है ना वो 370 की डाली हैं। ठीक है, 10 mm वाली। स्टील में हमारी जो नीचे बार्स होती हैं ना, जो हमने शार्टर डिस्टेंस में डाली होती हैं, वो हमारी मेन बार्स कहलाती हैं। ठीक है, और ऊपर ये जो बार्स आप देख रहे हैं इनको जो है ना हम डिस्ट्रीब्यूशन बार्स कहते हैं। ठीक है, और इसमें जब आपका कोई भी कमरा 15 फीट से भरा हो जाता है तो उसमें आपने ना एक कंसील बीम ज़रूर देना है। ठीक है, तो वाशरूम की जो स्लैब होती है ना वो बेसिकली संकन स्लैबें होती हैं डाउन, और उसका सरिया काटा नहीं जाता। ठीक है, उसको ऐसे ही ले किया जाता है बेंड करके ना। तो एक्चुअली ये हमारा जो है ना वो 2 फीट से ज़्यादा डाउन था। ठीक है, तो इसलिए इसमें जो है ना वो बेंड करने की जो है ना वो सिचुएशन नहीं बन रही थी। वैसे भी जो है ना 3 साइडों पर दीवार आ रही है, और एक साइड से हमने वो दीवार में सुराख करके ना तो उसको कर लिया था मैनेज। और अभी जैसा आप देख सकते हैं कि बिजली का काम जो है ना वो अभी बाकी था। तो उस भाई को बोला है कि यार जल्दी जल्दी उसने 2 बंदे लेके तो हमें ना अपना बिजली का जो मेन वायर्स है ना वो जस्ट डाल ली हैं अपनी। ठीक है, उनके पाइप रख लिए हैं। बाकी जो डिस्ट्रीब्यूशन वायर्स होंगी जैसे 329 की होती है वो तो उसने सीलिंग में भी जो है ना वो कर लेनी। बाकी जो इसमें हमने रेशो यूज़ की है ना वो M15 की है। ठीक है, 1:4 की। और इसमें जो है ना वो हमने अल्ट्रा केमिकल्स का जो है ना वो वाटर प्रूफिंग एजेंट भी इसमें ऐड किया है। मैं आगे इसकी पिक्चर्स भी लगा दूँगा। और वो जैसे आप देख सकते हैं ना एक स्कूप जो है ना वो हमने फी बैग में डाला है फी लोड में। ठीक है, मेन के एक तगारी जो होती है ना उसमें एक स्कूप डाला है। तो जी ये पिक्चर है उसकी। ठीक है, अल्ट्रा 2000 नाम है इसका अल्ट्रा केमिकल वालों का। वाटर प्रूफिंग जो है ना वाटर प्रूफिंग के तौर पे ये काम किया करता है। तो वाइट कलर का होता है। ठीक है, तो इसकी प्राइस का यार मुझे नहीं पता। बेसिकली इसकी प्राइस जब मुझे पता चलेगी तो मैं आप लोगों को बाद में कमेंट में जो है ना वो ऐड कर दूँगा। तो बाकी फ़िलहाल सरगोदा की जो है ना वो हमने क्रश मंगवाई है आधी डाउन। ठीक है, और चिनाब की सैंड है। हमारी 10 मरला की छत थी तो ऑलमोस्ट जो है ना वो 700 SFT जो है ना वो क्रश लग गई थी, और ऑलमोस्ट 420 स्क्वायर फुट जो है ना वो हमारी लग गई थी रेत। और सीमेंट के ऑलमोस्ट जो है ना वो 140 बैग जो है ना वो लगे हैं। ठीक है, 1:4 की रेशो के साथ। तो ये हमने जो कैंडा बनाया था ना उसकी मदद से चेक कर रहे हैं कि हमारी कंक्रीटिंग पूरी है कि नहीं। ठीक है, और बाकी आपने ना ये चीज़ नोट रखनी है कि आपने इस तरह का माल जो है ना वो डालें जिसमें ना ज़्यादा पानी हो और ना सूखा हो। ठीक है, उसमें इस तरह के माल में जब हम वो वाइब्रेटर यूज़ करेंगे ना तो वो ऑलमोस्ट सारा जो वाटर सीमेंट रेशो ना उसकी वो सारी उसके ऊपर आ जाएगी। ठीक है, बाकी जिस तरह आप देख सकते हैं कि मैं यूज़ कर रहा था, मैं बेसिकली कर तो वो लेबर ही रही थी, लेकिन मैं जब फ्री में बैठा हुआ था तो मैंने कहा चलें यार मैं यूज़ कर लेते हैं, इधर लाएँ। तो उन्होंने तरीका भी सिखाना था ना, तो वो क्योंकि वो फर्स्ट टाइम ये यूज़ कर रहे थे। वो दूसरा जो होता है ना पंप वाला वो बेसिकली ज़्यादातर वो यूज़ किया जाता है। ये इलेक्ट्रिक है, इसलिए इसकी एक चीज़ आपने ध्यान रखनी है कि जो वायर है ना वायर कहीं से भी जो है ना वो छिली हुई ना हो। ठीक है, वो बिल्कुल एग्जैक्ट होनी चाहिए, एक्यूरेट होनी चाहिए।